आज हम बात करेंगे JCB इको एक्सीलेंस की, जिसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है। यहाँ पे शो रहा है इको मोड 1500 RPM पे, पावर मोड 1700 RPM पे, और ये इसका डिजिटल, ये एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है। चाबी ऑन करने पे कुछ ऐसी साउंड आती है, और उसका ये एक्सीलेटर है। ये AC मॉडल में इसमें फैन दिया हुआ है। यहाँ पे लगा हुआ है म्यूजिक सिस्टम, जो स्पीकर दिए हुए हैं। चाबी ऑफ कर देता हूँ स्पीकर। यहाँ पे जो है स्पीडोमीटर बताया था, स्पीड, और ये गियर है फ्रंट जाने के लिए, बैक जाने के लिए। इधर दिए हुए लाइट के कंट्रोल, वाइपर के कंट्रोल। सामने से कुछ ऐसा दिखता है। स्टीयरिंग कुछ ऐसा दिखता है। ब्रेक, ब्रेक पेडल, और एक्सीलेटर। यहाँ दिए हुए इसके गियर, जस्ट इसके पीछे बटन दिया होगा, देख सकते हैं। हैंडब्रेक दिया हुआ, और फ्रंट ऑपरेट करने के लिए दिया हुआ है। इससे फ्रंट ऑपरेट होते हैं। इस तरह से दिखता है इसका पैनल। दी हुई इंजन है, 76 हॉर्स पावर का इंजन दिया गया है। इसका फ्रंट टायर, टायर साइज ये रियल इसमें यहाँ लिखा हुआ है। पीछे का टायर है। और भाई स्टार्ट होने के बाद
अरे भैया डीजल का टैंक खुला हुआ। ये इसका ऑयल टैंक है, इसका इंजन है। 4 लीटर पर आवर के हिसाब से डीजल लगता है इसमें। छोटे साइज का है। ये है डीजल टैंक। सितंबर 2020 का मॉडल है ये। डेज बैकहोe लोडर। यहाँ दिया हुआ है इसका। यहाँ से होती है ऑपरेट सी, लीवर को पुश करने से ऐसे बैक साइड हो जाती है, देख सकते हैं। न्यूट्रल है, ऐसे स्टार्ट होती है। स्टार्ट कैसे होती है? ये अभी इको मोड पे चल रहा है, इसको नीचे करेंगे तो पावर मोड में ऑन हो जाएगा।